दोस्तों नमस्कार। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ गुड़ के कढ़ा। 1 गिलास हमने पानी ले लिया और 2 पीस इसमें गुड़ डाल दिए। ये पारिजात का पत्ता है और तुलसी का पत्ता, दोनों को हमने डाल दिया। तो गैस पे हम रख दिए। इसमें हम थोड़ा सा 1 चम्मच सौंठ ले लिए। एक चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काली मिर्च, ये लौंग इलायची है, इसको हम कूट लेंगे। इसमें डाल देंगे और ये हमारा पक के तैयार जब होगा